व्हाट्सअप गाइस, जैसे आप सब लोग देखते हो। हे व्हाट्सअप गाइस, जैसे आप सब लोग देख रहे हैं मेरे चैनल का नाम है गाइस करण गेमर। तो आज अपन खेलने जा रहे हैं गाइस कार ड्राइविंग ऑनलाइन। तो सबसे पहले अपन चलते हैं गाइस प्ले में, सिंगल प्लेयर गाइस, न्यू दिल्ली। यहाँ पे आप गाइस स्टेट भी बदल सकते हो। तो गाइस मैं आज के दिन सिर्फ 2 टैक्सी उठाऊंगा। और गाइस मैंने एक बिजनेस चालू तो नहीं किया गाइस, पीछे ही है वो रही टैक्सी गाइस, चालू तो नहीं किया, पर गाइस मैं उसी बिजनेस को चालू करने की सोच रहा हूँ। आवाज़ नहीं आएगी गाइस आपको गेम की, क्योंकि मैंने आवाज़ म्यूट कर दी है, बिकॉज गाइस आपको मेरी आवाज़ नहीं आएगी, है ना। तो भाई कल अपन का होगा गाइस जिम का पहला दिन। तो कल चलेंगे अपन जिम में। आज अपन चलते हैं ऐसे घूमने फिरने क्या मतलब गाइस मैंने एक टैक्सी उठा लिए। अब भाई पहले मेरे को साइड में ये जगह पास में, ये ज़्यादा भी दूर नहीं है, भागो। अरे भाग भाई, अब तेरी ओ भैया राम रामा, कैसे जा रहे हो। तो गाइस माइना गैरी नहीं आ रहा ना। तो गाइस आप अगर मेरे को कोई नई गेम बताओगे ना गाइस, जीबी से थोड़ा नीचे बताना, एमबी उसकी जीबी से थोड़ी, जीबी ना उसकी थोड़ी नीचे होनी चाहिए, लाइक द 1-2 जीबी की नहीं, उससे थोड़े नीचे गेम बताना। तो गाइस मैं ट्राई करूँगा ज़रूर। गाइस आप लोग बता देना कि कहीं पे भी कमेंट सेक्शन गाइस मेरा ऑन तो मेरे को करना आता नहीं है ना, पर गाइस मेरे को कमेंट सेक्शन ऑन करना आता नहीं है। तो आज अपन गाइस 2 टैक्सी उठाते, क्योंकि बहुत छोटी वीडियो हो जाएगी एक टैक्सी की ना, इसी लगा जाओ जब अपन अरे बात बैठ गया। गाइस मैं आपको पहले बिजनेस भी दिखाऊंगा गाइस इस टैक्सी को छोड़ने के बाद। और गाइस ऊपर मैं बता देता हूँ, रिवॉर्ड आ रहा है कंफर्टेबल, वो 84% है। गोल है अपना 1 मिनट 1.9.8 में हमें उसे पहुंचाना है, और अभी 1.4 हो चुके हैं। ये लगा इस जिम कल अपन का पहला दिन होगा। तो गाइस चलो भाई अपन चलते हैं, चलो भाई अपन चलते हैं गाइस उसे ड्रॉप करने। तो गाइस अपन की जगह गाइस आने वाली है। गाइस आप कोई नए गेम को गाइस कैसे बताओगे गाइस, मेरे को कमेंट सेक्शन खोलना आता नहीं है। आप ना गाइस क्या करना कि ना गाइस, जब मैं अगर टेलीग्राम में, आप लोग गाइस मैसेज भी तो नहीं कर सकते ना गाइस, टेलीग्राम मेरा मैसेज गलत जगह घुस गया, रिवर्स गाइस कंट्रोल से सही है इसके। गाइस आप मैं बता देता हूँ इसमें ना, आप गाइस एक और चीज़ कर सकते हो कि गाइस अभी मैं आपको बताता हूँ इस टैक्सी को छोड़ने के बाद, वरना गाइस बातों के चक्कर में टैक्सी लेट हो चुके हैं बहुत ज़्यादा। 2 पे पहुँच गए, 1.9 का टारगेट था। कोई नहीं भाई, हमें 500 तो नहीं पैसे मिल जाए। 45 करोड़ मतलब 45 CR की देखिए गाइस, मैंने 4500 ऐसा कर 45,000 किया जो, और वो है पीछे की साइड पे है, और आगे एक टैक्सी है। उस टैक्सी को छोड़ने के बाद मैं आपको दिखाऊंगा। हाँ तो गाइस इसमें ये ना, ये जो आँख वाला है ना, इससे देखो गाइस आप बहुत ही लाइटिंग कर सकते हो ना। तो गाइस ये फीचर मेरे को सही लगा, बेस्ट गेम है गाइस, जिसमें बहुत सारे बिजनेस हैं, एंड गाइस इसमें बहुत सारी सिटीज़ भी है जो कि गाइस ज़्यादातर लोग नहीं ढूंढ पाते। उन्हें गाइस मैं अभी बता दूंगा। पहले मैं अपन ये वाली टैक्सी पकड़ लेता हूँ। कहाँ भाई टैक्सी को किस साइड दिखा रहा है, अंदर पे है, दिख गई मेरे को अंदर पे। यार चलना क्या हो गया गाड़ी में। और गाइस इसमें ना पेट्रोल भी लिखा आता है गाइस 75%। आप गाइस कार को भी आप गाइस सही करवा सकते हो, मतलब कोई ज़्यादा दूर जगह नहीं है वैसे। लो भाई उसी के पास जगह है गाइस जहाँ पे मेरा बिजनेस की मैंने दुकान देखी थी ना, उसी के आसपास की जगह मिल चुकी है गाइस मेरे को। अब चलता हूँ सीधा नहीं चल रहा गाइस, मैं फुल शॉर्टकट में जा रहा हूँ गाइस मैं। ये गाइस ये बिजनेस वाला है ना जो यहाँ पे आ रहे हैं ना, ये गाइस बिजनेस वाला, और ये गाइस 60,000 का है पर डे गाइस। उसमें मेरा पर डे प्रॉफिट होगा गाइस 2,000 रुपये का पर डे होगा। वो स्पोर्ट्स की दुकान है कोई, जैसे होती है ना क्रिकेट बैट्स वैट्स, उन सब की दुकान है कोई, है ना। तो चलो भाई साहब जी, मैं पहले इस टैक्सी को छोड़ देता हूँ। और भाई कल अपना पहला दिन होगा जिम में, तो गाइस कल से कंटिन्यू होंगे गाइस पार्ट। और अगर गाइस आप कोई नया गेम बताते हो तो फिर गाइस मेरे को दिन डिसाइडेड करना पड़ेगा हर संडे, यहाँ तो फिर गाइस देखना पड़ेगा गाइस। वैसे तो मैं बोल रहा हूँ गाइस हर संडे मेरी वीडियो आएगी किसी भी गेम की गाइस, कितने बजे आ सकते, पर इतने भी शुभ नहीं आएगी। मैं आपको शर्त दे सकता हूँ, मतलब मैं आपको शर्त तो क्या मतलब वैसे टाइम फिक्स कर सकता हूँ कि लाइक द आपको 1 और 12 तो नहीं, मतलब कोई 12 से लेके 5 के बीच में आपको मेरी वीडियो अपलोडेड मिल जाएगी संडे के दिन, है ना। 12 से लेके 5 के बीच में टाइम नोट कर लो गाइस। और संडे को एवरी संडे हर गेम की गाइस, कोई अगर आप नए गेम बताओगे तो गाइस मैं ट्राई करूँगा।
और अगर गाइस आपके मन में अगर कोई नया गेम आ रहा है कि हाँ भाई ये गेम होना चाहिए भाई, तो वो गेम क्या है भाई आप मेरे को कैसे बताओगे गाइस, मैं वही सोच रहा हूँ। भाई आप भी बताओ गाइस मैं कैसे बताऊँ, कैसे ओ बच गया। मेरे को इधर को जाना है ना, इधर को है ना, हाँ इधर को जाना है मेरे को गाइस। रॉन्ग वे जा रहा हूँ गाइस मैं इसमें गाइस। अब पहले ना टैक्सी का वो देख रहा हूँ, फिर स्पोर्ट्स की शॉप में आपको दिखाता हूँ। इस हाथ पे कहीं टैक्सी का मेरे को दिख रहा नहीं है यार। नहीं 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 नहीं, वो रहा गाइस पीछे, बैक बैक बैक। तो फिर गाइस जब अपन चलते हैं भाई, हाँ तो मैं आपको ना गाइस यहीं भाई साहब क्या अल्लाह करे 2-2 टैक्सी पर गाइस, आज नहीं नेक्स्ट पार्ट में अपन लेंगे गाइस उन 2-2 टैक्सियों को, या फिर गाइस नहीं नेक्स्ट पार्ट में ना गाइस मैं कुछ नया बनाऊंगा गाइस। मैं आपको अपना ना जिम नहीं सॉरी मतलब अपने वो जो स्पोर्ट्स की दुकान है ना उसका वो दिखा देता हूँ भाई। ज़्यादा आगे नहीं है वो, है ना भाई। मैं अभी टैक्सी इसलिए ले रहा हूँ। और भाई अभी मैं आपको ये देख रहा हूँ इस गाड़ी कैसे चल रही है, सुपरमैन स्पाइडरमैन ऐसे चलाता हूँ मैं गाड़ी। रियलिटी में नहीं, गेम में गाइस। मैं रियलिटी में तो भाई पता चल रहा है चीथड़े हो रहे हैं वो गाइस। ये कुछ मनी बैंक टाइप का, इसे क्या होता है इससे ओ तेरी, इससे गाइस हमें पैसे मिल जाते हैं। आपने गाइस ये भी चीज़ भी देख ली गाइस मेरे पे, है ना। तो चलो भाई साहब अपन चलते हैं गाइस यहाँ से। और गाइस गाड़ी गंदी भी हो जाती है ना, तो आपको गाइस कार वॉश का बता दूंगा अभी गाइस मैं कहाँ है। आगे ही है गाइस मेरा स्पोर्ट्स शॉप के जस्ट सामने है। अभी गाइस मैंने वो खोली नहीं है शॉप, खोलूँगा। 45 की है अभी, तो मेरे पे 9 ही हुआ है गाइस। पैसा बहुत ज़्यादा है इस गेम में, पेट्रोल भी होता है गाइस, आपका कार वॉश भी होता है, सब चीज़ होती है गाइस इसमें। एकदम रियल लाइफ समझ रहे हो ना आप। और अगर गाइस आपकी गाड़ी गंदी है ना तो गाइस टैक्सी वाले ना गाइस आपको कम पैसे देके जाएंगे, जो पैसेंजर होंगे ना वो कम पैसे देके जाएंगे। इसमें इस चीज़ का भी फ़र्क पड़ता है। तो भाई ये रहा, कहाँ गया आगे जाके होगी, ये रहा गाइस। ये देख रहे हो ना भाई, ये रहा। अब यहाँ पे से मैं आपको दिखा देता हूँ गाइस। ये देखो भाई, इसमें मैंने दबाया स्पोर्ट्स शॉप है। पर डे प्रॉफिट मेरा 2000 का होगा, 45,000 की है गाइस ये डेली प्रॉफिट है, ठीक है ना। तो भाई स्पोर्ट्स शॉप है यहाँ पे गाइस, खुलेगी कोई क्रिकेट है जब बैट हो, आपको बैट लेना होगा यहीं आ जाना गाइस, मैं दिला दूंगा आपको फ्री में। हाँ तो गाइस मैं क्या बोल रहा था, हाँ अब मैं आपको दिखाता हूँ यहाँ से बैक होके। तो गाइस ये देख सकते हो गाइस मैं वापस आ चुका हूँ। थोड़ा गाइस अटक गया था ना गेम, है ना। देखो गाइस आप सेटिंग में जाओगे, आपको गाइस आप अगर ये चेंज करोगे तो देख सकते हो यहाँ पे गाइस ज़्यादा तो नहीं है पर गाइस है। जैसे गाइस अभी इंडिया है तो इंडिया में अभी मेरी न्यू दिल्ली और वही खुला है, तो आप गाइस एशिया ले सकते हो। ये तो गाइस नेक्स्ट पार्ट में गाइस अपन चलेंगे जापान, नहीं गाइस, हाँ इंड्रॉप, नहीं रशिया ईस्ट चलेंगे गाइस नेक्स्ट पार्ट में। रशिया ईस्ट डन है, रशिया ईस्ट डन है, तो वो घूम के आएंगे। तो चलो भाई मैं मिलता हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में। हाँ सॉरी गाइस मैं आपको एक और चीज़ दिखाने की बात कर रहा था ना गाइस, है ना। क्या चीज़ खेलने की बात कर रहा था, देखो गाइस आप अपना यहाँ पे गाइस हाउस भी बना सकते हो, 25 ऐसा करके गाइस बहुत सारे हाउस हैं। अभी तो भाई मेरा फिलहाल यही है, और गाइस आप उसे कस्टमाइज भी कर सकते हो, ठीक है ना। तो और मैं आपको क्या बताऊँ, और गाइस आप अपने करैक्टर को भी बदल सकते हो लाइक दैट। जैसे गाइस आप बाल वालों में ये देख सकते हो ना भाई, मेरा तो भाई ऐसे ही ठीक लगता है मेरे को। गाड़ियाँ भी आप गाइस ले सकते हो कार से, जब आप पे पैसा हो जाए तो भाई कोई भी गाड़ी ले सकते हो आप डीलर में। जैसे डीलर में गए देखो कोई भी गाड़ी ले सकते हो, बहुत सारी गाड़ियाँ हैं। तो अब मैं आपसे मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय गाइस।